है, नहीं खाती, जो चीज नहीं खाएगी वो नहीं लेगी। अंगूर खाती हो, क्या खाती है? नहीं, संतरा नहीं खाएगी। उनको बोल दिया कि ऊपर चढ़ने के लिए थे। मत चढ़ाइए इसको। अरे बाप रे, मनु लेट आया बच्चे से। सीढ़ी में आएगा तो पहले चिपका जाएगा। सच्ची को मैं इसलिए उतार रहा था कि वो नीचे आ जाए तो कोई डर नहीं रहेगा। लेट ही है। अरे बाप रे, वो लेट। कंबल लेके जाओ, आ जाओ। लेटने नहीं दे रही। मामी दे। अब इसको चालन दो, फिर लेटियो। हाँ मनु जान दे, मनु अब ले लो, अब ले। ये सीढ़ी पे रख दिया। फिर मम्मी भागेगी। देखना देखना, घूम के आ रही है वहाँ से। रुक गई। आ जाओ, आ जा। मनु कितनी चीज। देखो एवर, देखो क्या आगे लेट कर। मनु फिर जान दे, फिर जान दे, फिर जान दे। अब जा रहा है, बहुत भयंकर स्मेल हो गई, बहुत गंदी, खून खराबा हो गया। ओए अरे यार लोग पीछे से नीचे चलना, प्रॉमिस कर रहा हूँ, कूलर जा रहा हूँ, प्रॉमिस करके जल्दी नीचे चला। बस यही चाहता था मैं, यही चाहता था कि ससी कोई नहीं पकड़ा दे। वहाँ पे बहुत भयंकर स्मेल थी भाई, मेरे खुद के नाकों में इतनी गंदी स्मेल ऑलरेडी जा चुकी है। मैं दमादम फॉर्मोइड जो स्प्रे मारा था वो नीचे था, पूछ ले। गाइस बंद करो यार इसको, बंद प्रेम को बुलाना पड़ेगा। हमने दे दिया। अरे रुको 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 रुको। प्रेम को बुलाना पड़ेगा।